अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी या आपके चेस्ट में कंजेशन है, कफ जमा हुआ है जो कि निकल नहीं पा रहा है, जिससे आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो एक घरेलू नुस्खा है जो बहुत ही आसान है। आप 3-4 पान के पत्ते लेकर के उसको पानी में उबाल लें, उबाल करके उस पानी को छान करके उसको पिएं तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा, जिससे आपका कफ अच्छे से निकल जाएगा। ये उपाय आप ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि ये आपके लिए बेनिफिशियली है या नहीं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपकी हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स को इस चैनल पे बनाती हूँ वीडियोज़।